आज हम सीखेंगे कि बर्पिंग कैसे करनी है, या बहुत ही कॉमन जिसको बोलते हैं दूध पिलाने के बाद कंधे पर रख के थपथपाना कैसे है। बच्चे को सपोर्ट से लेना है। नॉर्मल में हम इस तरीके से ले लेते हैं कंधे पे और ऐसे थपथपाते हैं, उससे बच्चे को सपोर्ट भी नहीं मिलता है और इस तरीके से थपथपाने से उसका पेट नहीं प्रेस होता है, उसका चेस्ट प्रेस होता है। बेटर वे है, लिया बच्चे को थोड़ा ऊपर की साइड और यहाँ कंधे पे प्रेस किया। इस तरीके से कंप्रेस करने पे बच्चे का एब्डोमेन प्रेस हो रहा है। इस तरीके से ये पैटिंग मूवमेंट्स करने हैं और ऑडिबल गैस की आवाज़ नहीं आए तो भी चलेगा, लेकिन 5 to 7 मिनट्स तक बर्पिंग रखनी ही है। बस नीचे 5 to 7 मिनट्स के बाद और फिर इन्हें कंफर्टेबल पोजीशन पे सुला देना है।